हेलो फ्रेंड्स, आज बात करेंगे 1000 लीटर बीएमसी की। 1000 लीटर बीएमसी में मिनिमम जो कैपेसिटी रेसिप्रोकेटिंग इमर्शन कॉम्प्लायंट कंप्रेसर की होनी चाहिए, दैट इज शुड बी 2.5 टन। अगर वो 2 टन का लगा रहे हैं तो वो दैट इज एन अंडर कैपेसिटी। सो कभी भी आप 1000 लीटर की एक बीएमसी परचेज करने जाएं तो मेक श्योर इट इज मेड अप ऑफ SS304 इन एंड आउटर, एंड इट शुड हैव 2.5 टन ऑफ कंप्रेशर, नॉट बिलो दैट।